क्या आपको पता है दुनिया में 3 ऐसी जीव मौजूद है जिनके बारे में 99% लोगों को पता ही नहीं है, लेकिन आज तुम्हें पता चल जाएगा। नंबर 1, फायर हक्स एक ऐसा पक्षी है जो अपनी ही मातृभूमि में आग लगा देता है। इसे अगर जंगल में थोड़ी सी आग दिख जाए तो ये सूखी लकड़ियों की मदद से आग को फैला देता है ताकि आग लगने से छोटी जीव बाहर आ जाए और ये उन्हें आराम से खा सके। नंबर 2, बर्ली एक ऐसा मछली है जिसकी खोपड़ी का ऊपर वाला हिस्सा बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होता है, जिससे इनकी अंदर का सामान आराम से देखा जा सकता है। नंबर 3, हॉर्नेट डंक बटल दुनिया की सबसे ताकतवर कीड़ा होता है जो अपनी वजन से 1140 गुना ज्यादा वजन उठा सकता है। ये मोटा और काला सा चीज देख रही हो, अंदर घुसा के चीख निकाल देगी।